हेलो एवरीवन, दिस इज प्रज्वल वर्मा फ्रॉम एमएसटीडी एस्पिरेंट। तो कैसे हैं आप लोग? तो जैसा कि आप लोगों ने पिछले वीडियो में क्यू एन ए सेशन किया था, वो हमारा 67th वीडियो था। आज जो हम डिस्कस कर रहे होंगे वो 68th वीडियो होगा। इसमें भी हम लोग नए 5 क्वेश्चन डिस्कस कर रहे होंगे जो कि हमने 1 दिसंबर को इंस्टाग्राम स्टोरी में पूछे थे। अगर आपको कोई डाउट है तो इंस्टाग्राम पे डीएम करना ना भूलें और यूट्यूब में कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, हम उनका जवाब आपको जरूर देंगे आने वाली वीडियोज में। तो चलिए बढ़ते हैं आज की वीडियो के साथ। आज हम लोग नए 5 क्वेश्चन डिस्कस कर रहे होंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है, ऋषि कुमार वर्मा ने पूछा है कि व्हाट आर यू प्रोवाइडिंग इन योर टेलीग्राम चैनल। तो जैसा कि सभी लोगों को पता है कि हम लोग का एक टेलीग्राम चैनल है, उसने पूछा है कि वहाँ पे हम लोग क्या क्या प्रोवाइड करेंगे। सो ऑन आर टेलीग्राम चैनल वी आर प्रोवाइडिंग क्वेश्चन पेपर्स, सैम्पल पेपर्स, मंथली एग्जामिनेशन दैट आर बेस्ड ऑन IMUCET, ओके, लाइक IMUCET मॉक टेस्ट, sometime an AMA mock test, okay, these are the things we will be providing on our Telegram channel. It is all the things are free of cost, study material for IMUCET or even XY group papers and our study material, our own IMUCET legit study material that is available for free for everyone who has joined our Telegram channel. So these are the things that we are providing in our Telegram channel. There is one more thing I would like to tell you, that we also have a Telegram group whose link is always provided in the Telegram channel. So you get to meet lot of aspirants who are actually prepared for the same examination. So you have the same motive in your life as those. So you get a quality people in your lives who have same dream. So you can get to know what kind of preparation I need to do, how others are preparing right now, and which company other students are getting selected, and how are they getting selected. Like how, because there is a lot of miscommunication in this field. There is no proper information. So we need as many as people from this field so that we get a proper information for us, so that we can execute our plans on our goals. So let's get started with second question. That is, which companies give sponsorship for DNS course February batch, and where can we fill the form? Okay, the majority sponsorship is given by Anglo Eastern, Great Eastern, Sims and Shipping Corporation of India. There's some more companies that will or may not, you know, there is not 100% surety, but they might come in February batch 2022. These are Synergy, Fleet Management, Scorpio and Dockendale. These are the 4 companies that might come in the February 2022 batch. Last year Dockendale and Synergy was there. This year these 4 companies might come for the sponsorship for the February 2022 batch. So these are the name of the companies that are providing sponsorship. For Synergy, you have to send your CV on their mail. Every year they change their email. They will let you know through IMI. You can know what email you have to send, or maybe some other source, but you have to send the emails that is provided by Synergy themselves. Next is Scorpio, same plan. You have to send your CV to the Scorpio. They will shortlist some CVs and will call you, and then they will take your examination. Then there is interview and all the other processes. Okay, same way goes for Dockendale and Fleet Management. This year ARI has still not published their forms, so we don't know if the ARI is going to take admissions. For institutes, IMI Noida, Anglo Eastern, Great Eastern, Samudra Institute of Technology, Sims and TS Rahman are the major colleges that will be opening. I have heard some news that DMI will also be taking 40 cadets for February batch for the first time. So let's see what happens there. I think I've answered this question very clearly. So let's get started with next question. The next question is, sir, I have completed my 12th with 70%. How can I prepare for IMUCET exam? So as you know, he has completed his 12th with 70%. So in this question, he has not mentioned his PCM percentage. If his PCM percentage is less than 60% aggregate, PCM, the physics, chemistry, maths marks, if some of their marks are divided by 300 and his aggregate percentage is less than 60%, he is not eligible to give IMUCET examination. If he is from general category or OBC category, if he is from SC category, he might be eligible. If his percentage is more than 55% in PCM, so we don't know. Let's assume he is eligible to give IMUCET examination. If he is eligible to give IMUCET examination, then the proper way to prepare is just to go through
the syllabus of Air Force XY group, the physics, chemistry, mathematics, aptitude, GK and English. If you go through whole syllabus of Air Force XY group, you will have a complete information or your complete preparation for IMU CET. You will have no worries for this. Okay, and forms for the IMU CET will be available in April, I think April or maybe mid-April or by the start of the May for 2022 batch, for August 2022 batch, sorry. In February 2022, I don't think there is any IMU CET, as IMU has recently uploaded a circular about this, that the rank will be provided on the basis of the marks that was provided by the students in August 2021. So there are no changes in that till now. If there is any change, we will make sure we update you with the recent updates. So let's get started with next question. Sir, will it be too late to do DNS at age 22? Yes, it is little bit late, because you know the eligibility criteria 17 to 25, so you are on a ending range, you know, 22 23 24 and 25, you have 4 years, you know, left to complete your DNS. Let's say you get your, you know, degree of DNS by the end of 23. If you start it at 22, by the end of 23 you will get your DNS completed. Then you will wait for 3 to 4 months to get your sailing started. By the age of 26 27, you will be able to complete your 18 month sea time. So if you think 26, 27 is getting too late, then it is a problem for you. But if you're comfortable with the situation, then it is not very late for you. But the problem is not here. Let's say you complete it all, but before the admission, most of the companies will reject you. Like Synergy will not accept you. No, sorry, Scorpio will not accept you. And many other companies like that. Williamson will not accept you. MSc will not accept you. So there are many companies that will not even accept your application forms. So there is a problem. Yeah, and there are a lot of people who have done their DNS at the age of 23 and 24. So there is no problem with that. But the thing is, everything matters. Okay, your age will matter. You have started late, it will show in your career. But if you are motivated enough, nothing will stop you from becoming a successful seafarer. Okay, so don't worry about it. So let's get started with next question. And this will be a long question. Okay. एमा की प्रिपरेशन कैसे करें फ्री ऑफ कॉस्ट? ठीक है, तो जैसा कि हम लोग सभी जानते हैं, एमा का जैसा कि एग्जाम होता है वो 3 to 4 स्टेजेस में डिवाइडेड होता है। पहला सबसे एग्जाम होगा रिटन एग्जामिनेशन होगा आपका, उसके बाद आपका होता है साइकोमेट्रिक टेस्ट, वो भी रिटन एग्जामिनेशन में ही काउंट कर सकते हो। उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, उसके बाद आपका मेडिकल टेस्ट होगा। तो सबसे पहले आप सिलेबस को देख लेते हैं, एमा के जो उन्होंने प्रोवाइड किया हुआ है उसका सिलेबस देखते हैं। सबसे पहले इंग्लिश देखते हैं, इंग्लिश में क्या क्या सिलेबस में आता है। सेंटेंस कंपोजिशन, ग्रामर एंड वोकैबुलरी, लगभग जो एयरफोर्स एक्स वाई ग्रुप में इंग्लिश आती है वही वाली इंग्लिश इन्होंने बात करी है। 17-18 चैप्टर हैं, उनको पढ़ लेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है वहाँ पे। उसके बाद मैथमेटिक्स की बात करते हैं। पहले मैथ्स का सिलेबस छोटा था, इस साल थोड़ा बढ़ाया गया है मैथ्स का सिलेबस। नंबर एंड ऑपरेशन, नंबर ऑपरेशन में 10th की मैथमेटिक्स है, जैसे परसेंटेज, रेशियो और आपका APGP टाइप वाले क्वेश्चन, जो 10th तक का मैथ्स था आपका वही इसमें पूछा जाएगा। एल्जेब्रा एंड फंक्शन में क्वाड्रेटिक जो 11th में पढ़ा है आपने, थोड़ा बहुत वो आ रहा होगा, बाकी 10th वाला ज़्यादातर क्वाड्रेटिक रहेगा। और पॉलिनोमियल जो आपने 12th में पढ़ा है थोड़ा बहुत ही वो आ रहा होगा 11th 12th वाला, बाकी मेजोरिटी पोर्शन 10th का ही रहेगा। नेक्स्ट करते हैं ज्योमेट्री की बात। ज्योमेट्री में आपका कोऑर्डिनेट में सिर्फ दो ही आ रहे हैं, लाइन्स एंड सर्कल इन्होंने बोला हुआ है, पर मैं तो कहूँगा कि आप पैराबोला और वो सभी पढ़ लीजिए, इलिप्स वगैरह, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक जो दिया है वो है 10th का, ठीक है, 10th का ही जो क्या बोलते हैं ज्योमेट्री होती है आपका, ट्रायंगल्स हो गया, ट्रायंगल का एरिया निकालना हो गया, समझ रहे हैं आप लोग, या ट्रायंगल का एरिया हो जाता था, या फिर क्या बोलते थे उसको आप लोग, दो ट्रायंगल को इक्विवेलेंट प्रूफ करते थे, या सिमिलैरिटी ट्रायंगल्स के बीच में निकालते थे, या बहुत सारे स्क्वायर में प्रॉब्लम होते हैं, स्क्वायर का साइड ये दे रखा है, वो दे रखा है, आपको एरिया निकालना होता था, उस टाइप की आपकी ज्योमेट्री आ रही होगी वहाँ पे, ठीक है। बस इतना ही था। और 10th लेवल का 3D आ रहा होगा, ठीक है, 3D में आपका कोन हो गया, सिलेंडर हो गया, स्फेयर हो गया, हाफ स्फेयर हो गया, सेमी स्फेयर हो गया, ठीक है, वो जितना हो गया आपका वो सब आ रहा होगा वहाँ पे। तो 10th में आपकी जो मैथमेटिक्स पढ़ी है आपने उसको एक बार अच्छे से रिवाइज करना जरूरी रहेगा यहाँ पे, और आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल भी रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री में 10th का जो हाइट एंड डिस्टेंस आपने पढ़ा मेजर सेक्शन वही होगा। 12th से लगभग 11th 12th से कुछ नहीं पूछा जा रहा, सिर्फ बेसिक आइडेंटिटीज पूछी जा रही हैं, जो कि निगेटिव एंगल के लिए -30°, -60°, -sin60 क्या होता है, इतना बेसिक हफ्ते सिर्फ पूछा जा रहा होगा, ज़्यादा नहीं पूछ रहे हैं आपसे, ठीक है। इसके बाद बढ़ते हैं
फिजिक्स की तरफ, ठीक है। फिजिक्स का सिलेबस काफी वास्ट है। फिजिक्स में सबसे पहले काइनेमेटिक्स है आपका पहला जो फिजिक्स का, तीसरा या चौथा चैप्टर जो है आपका 11th में वो काइनेमेटिक्स ही है। उसके बाद आपका डायनेमिक्स एंड फोर्सेस है, मतलब न्यूटन लॉ ऑफ मोशन करके ये जो चैप्टर्स हैं आपके, यही सब पूछे जा रहे होंगे आपसे। इसके बाद बात करते हैं एनर्जी एंड मोमेंटम की, वो पूछा जा रहा होगा। फिर आपका आ गया ग्रेविटेशन, फिर सर्कुलर मोशन, फिर SHM। मतलब लगातार शुरू के जो 8-7 चैप्टर हैं 11th में वो आपसे फटाफट पूछे जा रहे हैं यहाँ पे। उसके बाद 12th की बात करते हैं डायरेक्टली जाके। 12th में क्या होगा आपका, 12th में जो पहला बुक है आपका उसमें लास्ट वाला चैप्टर छोड़ के, जिसमें आपका क्या बोलते हैं वेव्स वगैरह जो दी गई हैं उनको छोड़ के, आप जो पहले के इलेक्ट्रिसिटी, मैग्नेटिज्म और EMI तक जहाँ तक आपके चैप्टर रखे हैं, शुरू के 6 चैप्टर लगभग मैग्नेटिज्म एंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म और आपका इलेक्ट्रिसिटी, करंट इलेक्ट्रिसिटी, बेसिक जो आपका आ गया स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी, इस सबका जो स्टैटिक चार्जेस वगैरह के जो क्वेश्चन है वो सब आपके डिस्कस करके, पहले के जो 6 चैप्टर हैं लगभग वहीं से सिलेबस आ रहा होगा। उसके बाद बात करते हैं ऑप्टिक्स जो होगा, ऑप्टिक्स में भी आपका शुरू का जो पार्ट 2 में 2 चैप्टर है वहीं से पूछा जा रहा है। उसके बाद 12th में और कुछ नहीं पूछा रहा है। इसके बाद थर्मोडायनेमिक्स का सिलेबस है, थर्मोडायनेमिक्स में आपके वही बेसिक फर्स्ट लॉ, सेकंड लॉ, थर्ड लॉ, ये पूछ लिया आपका, स्पेसिफिक हीट पूछ लिया, समझ लो जो 11th में आपने एक चैप्टर पढ़ा है, लेकिन दो चैप्टर हैं शायद मेरे हिसाब से 11th में जो NCERT में 2 चैप्टर दे रखे हैं थर्मोडायनेमिक्स पे, वो आप दोनों अच्छे से पढ़ लीजिए। जो फिजिक्स में दे रखा है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट चैप्टर रहेगा। इसके बाद बात करते हैं अब केमिस्ट्री की, ठीक है। केमिस्ट्री में गैसेस, लिक्विड एंड सॉलिड। गैसेस आपको 11th से पढ़ना पड़ेगा, जिसमें आपको बॉयल्स लॉ, चार्ल्स लॉ और आपका गे-लुसैक्स लॉ और जितने भी लॉज हैं आपके, वो सब आपने 11th में ऑलरेडी पढ़ लिए हैं। 11th का शायद 5th चैप्टर है वो, गैसेस एंड कुछ करके नाम है उसका, ठीक है, वो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। उसके बाद 11th में जो लास्ट चैप्टर है आपका एसिड एंड बेसिस, कॉन्जुगेट एसिड एंड कॉन्जुगेट बेस वाला जो पार्ट है वो आप पढ़ लीजिए, वो आपके लिए काफी काम आने वाला है वहां पे, क्योंकि वो भी सिलेबस में लिखा हुआ है। अब बात करते हैं सॉलिड्स एंड लिक्विड की। सॉलिड आपका 12th का पहला ही चैप्टर है और लिक्विड शायद दूसरा या तीसरा चैप्टर है, तो वो दोनों भी आप पढ़ लीजिए, वही आपका केमिस्ट्री का पूरा सिलेबस यहाँ पे समाप्त होता है। इसके बाद बात करते हैं जीके की। जीके का मैं पढ़ के दिखा देता हूँ आपको, ठीक है, एग्जैक्टली क्या क्या है। कैपिटल्स आपको याद करनी पड़ेगी पॉपुलर कंट्रीज की जितनी है आपके पास। ओशियंस लगभग जितने मैप पे दिख रहे हैं आपको जिनका नाम दिया हुआ है वो सब आप वहां से देख के याद कर लीजिए, जिनको मेजर दिखते हैं ना आपको। अब नॉर्मली जो मैप खोलिए एटलेस उठा के, जो भी ओशन का नाम दिखा, बहुत डीप नहीं जाना, जूम वूम नहीं करना है, जिसका बाहर से नाम आपको दिख गया है और जो पॉपुलर है आपका ट्रेडिंग और सी से रिलेटेड या मर्चेंट नेवी से रिलेटेड, वो आप याद कर लीजिए। उसके बाद पोर्ट्स के बारे में, जितने इंपॉर्टेंट पोर्ट्स हैं आपके, इंडिया का पोर्ट हो गया, चाइना का हो गया, इंडिया के सारे इंपॉर्टेंट पोर्ट्स, बाकी इंटरनेशनल जो इंपॉर्टेंट पोर्ट्स हैं वो आप याद कर लीजिए। वाटरवेज, इंडिया के जितने वाटरवेज है वो याद कर लीजिए और बाकी जो पॉपुलर इंटरनेशनल वाटरवेज हैं वही याद कर लीजिए। इसके बाद है आपका वेदर वगैरह के बारे में, जैसे कि कहाँ पे कैसा वेदर होता है, क्योंकि आप ट्रॉपिकल जोन पढ़ते हैं ना, इक्वेटर के ऊपर कैसा होता है या फिर नॉर्थ पोल हो गया, साउथ पोल हो गया, जो जैसा कि लाइन जा रही हैं वाली, उनका क्या सिग्निफिकेंस है, या फिर आपकी जो ये वाली लाइन्स होती हैं क्या बोलते हैं उनको, लैटिट्यूड ये होती है, लॉन्गिट्यूड जो आती होती हैं उसमें टाइम डिफरेंस क्या आता है, वो वाली टॉपिक भी आपको अच्छे से आनी चाहिए, ये भी आपका सिलेबस में इंक्लूडेड है। तो इसके बाद करते हैं एप्टीट्यूड की बात। एप्टीट्यूड में 5 पॉइंट पढ़ देता हूँ फटाफट आपके, क्वांटिटेटिव रीजनिंग, क्वालिटेटिव रीजनिंग, अब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग, स्पेटियल रीजनिंग और लॉजिकल रीजनिंग, ठीक है। तो जितना मैं पढ़ा रहा हूँ, मैंने YouTube पे 12-13 चैप्टर ऑलरेडी पढ़ा दिए हैं इस पर, ठीक है, वो लगभग ज़्यादातर चीज़ें कवर करते हैं। और आपका क्वांटिटेटिव रीजनिंग में, जो क्वांटिटेटिव रीजनिंग है जिसमें मैथमेटिक्स आएगी, वो 10th तक की मैथमेटिक्स होती है आपकी, वही होता है क्वांटिटेटिव रीजनिंग, ठीक है। बाकी आपका एक होता है कि मैं इसका भाई हूँ, ये मेरी बहन है, तो मैं इसका क्या लगता हूँ, ठीक है, तो उस टाइप वाली रीजनिंग हो गई। या फिर क्या बोलते हैं, आपको 4-5 नंबर दे दिए और नेक्स्ट नंबर बताओ, जिसमें लॉजिक अलग टाइप का लॉजिक लग रहा होता है, ठीक है, या 4-5 फिगर दे दी, ऑड वन आउट बताओ, इस टाइप की रीजनिंग होती है। बाकी एक ये सब सारी लगभग जो मैंने बताया रीजनिंग इसमें कंप्लीट हो गई। तो ये आपका रिटन एग्जामिनेशन का पार्ट मैंने समझा दिया है यहाँ पे। अब अगला साइकोमेट्रिक पढ़ते हैं। तो साइकोमेट्रिक एग्जामिनेशन के लिए आपको ज़्यादा कुछ पढ़ना नहीं होता है। साइकोमेट्री मतलब एक बेसिक चेक कर रहे होते हैं कि आप सुसाइडल थॉट्स नहीं है, आप में टीम वर्क वगैरह की स्पिरिट है, इस टाइप की चीज़ें आपको चेक कर रहे होते हैं वहाँ पे। उसको आप इंडिया बिक्स करके एक वेबसाइट आती है, वहाँ से आप वहाँ पे जाके प्रैक्टिस कर सकते हैं और वहाँ पे उसे काफ़ी कुछ दिया हुआ है, तो आपको वहाँ कोई दिक्कत नहीं आने वाली होगी, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं इंटरव्यू की। इंटरव्यू का जो रिटन का सिलेबस है, इंटरव्यू का जो टेक्निकल पार्ट का सिलेबस है, वो ऑलरेडी मैंने डिस्कस कर दिया। उसमें आप एक चैप्टर जो है 11th में जो आपने फिजिक्स में पढ़ा है, एक चैप्टर फ्लूइड्स है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपका आर्किमिडीज प्रिंसिपल उसका इंपॉर्टेंट है,
पास्कल्स लॉ उसका बहुत इंपॉर्टेंट है, आपका बर्नौलीज इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। ये तीनों को आप अच्छे से पढ़ लीजिए, इनकी डेफिनेशन आपको अच्छे से आनी चाहिए, इनके एप्लीकेशन जो भी है उनको भी आप काफी अच्छे से कर लीजिए, वो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाले होंगे, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं आपका पर्सनल क्वेश्चन, वाई डू यू वॉन्ट टू ज्वाइन मर्चेंट नेवी, इस टाइप का क्वेश्चन जो आपका एचआर बेस्ड क्वेश्चन है, आपकी वीकनेस क्या, आपकी स्ट्रेंथ क्या है, इस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं वो आपका सिलेबस कवर करता है। और लास्ट में आपसे एसे भी लिखवाया जाएगा, तो करंट अफेयर्स पढ़ते रहिए, जो आपकी सराउंडिंग में हो रहा है उस पर आपकी क्या प्रोस्पेक्टिव है, व्यूज क्या है, उस टाइप की चीज़ें भी करवाई जाती है। और मैथ्स के आपके ट्रिग्नोमेट्री के मेजोरिटी ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन या फिर बेसिक ट्रायंगल के प्रॉपर्टीज के ऊपर क्वेश्चन सॉल्व करवाए जाते हैं आपके एंग्लो के एग्जामिनेशन में, ठीक है। तो यही तरीका है आपका फ्री में वहाँ पे तैयारी करने का। अगर ये मटेरियल जितना मैंने सिलेबस बताया है आप कहीं से इसको गैदर कर लें, क्योंकि हर मेरे टेलीग्राम चैनल पे जाइए, बहुत सारे टेलीग्राम चैनल है, डेटा वहाँ पे आपको अच्छे से अवेलेबल है, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आप किसी भी टेलीग्राम चैनल पे जाइए सब आपको मिल जाएगा, वहाँ पे बुक्स मिल जाएंगी, सब कुछ मिल जाएगा, आपको सिर्फ एक सिस्टमैटिक वे में अरेंज करना है अच्छे से उसको, और अपना जितना सिलेबस मैंने बताया उसके हिसाब से उसको सबको मैच करना है कि ये चीज़ें मैंने कवर कर ली नहीं करी। और एनसीईआरटी अच्छे से पढ़नी है, कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको किसी कोचिंग वोचिंग की ज्वाइन करने की, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं। पर इसमें जो सबसे टफ पार्ट होगा आपका होगा इंटरव्यू का प्रिपरेशन, आपको किसी ना किसी से हेल्प लेनी पड़ेगी, आपके दोस्त से या भाई से बहन से जिसने भी किया हुआ है, या एनडीए में आपकी प्रिपरेशन है, जो भी करते हैं आप, पर एक इंटरव्यू का आपको प्रिपरेशन अच्छे से करना पड़ेगा। तो इंटरव्यू का आपको वहां से एक आइडिया लेना पड़ेगा अच्छे से, या फिर आप सबसे अच्छा तरीका कर सकते हैं जिन लोगों ने ऑलरेडी क्लियर कर दिया, इंस्टाग्राम पर जाइए, उनको डीएम करिए, क्या पता कोई आपको फ्री में पढ़ाने के लिए मान जाए, ठीक है। तो इतना ही आपका इंटरव्यू प्रिपरेशन है, बाकी टेक्निकल पार्ट होता है, इंटरव्यू का थोड़ा सा ही पार्ट आपको जो एचआर वाला पार्ट होता है वो अच्छे से प्रिपेयर करना होता है अपनी तरफ से, बाकी टेक्निकल में ऐसा कुछ खास बताना नहीं होता, ठीक है। टेक्निकल में जो आपने पढ़ा है उसी को एक अच्छे तरीके से प्रेजेंट करना होता है, आपके पास और कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे राइटिंग हो गया, सब लगभग हमने कवर कर दिया है, ठीक है। यही सिलेबस है, इसको आप अच्छे से पढ़ लेंगे, एक्स वाई लेवल के ग्रुप का एग्जाम होता है, इससे थोड़ा सा आसानी होता है, ठीक है। एक्स वाई ग्रुप की किताब उठाइए या फिर कोई जो पढ़ाता हो एक्स वाई ग्रुप का यूट्यूब पे, वहाँ से पढ़ लीजिए आप, ठीक है। या फिर बोर्ड लेवल का किसी ने पढ़ा रखा हो 11th 12th, वो पढ़ लीजिए, वहाँ से भी आपका सिलेबस पूरा कवर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। इफ़ यू हैव एनी डाउट्स लेट अस नो इन द कमेंट सेक्शन और डीएमएस और इंस्टाग्राम। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। आई एम सिटी एस्पिरेंट साइनिंग ऑफ। बाय बाय, टेक केयर।